राम राम किसान भाइयों, ये आप देख सकते हैं एसएस गोट फार्म की सारी बकरियों को दस्त लग गई है। और ये देख सकते हैं हमारे सारे बकरे जो है बिल्कुल भी फुर्ती नहीं है बॉडी में। और ये देख सकते हैं हमारी चाइल्ड गोट जो है कैसे एकदम पतला दस्त कर रही है। और एसएस गोट फार्म की सभी बकरियों को दस्त लग गई है। ये देख सकते हैं यहाँ पूरा हमारे बाड़े को दस्त से भिगो दिया है इन सब ने। दोस्तों, बारिश का महीना चल रहा है, सो दस्त में इलाज भी ये देख सकते हैं। ये देखिए हमारी बकरी पूरी बीमार है। ये देखिए किस तरह के बॉडी को ऐंठ रही है। दोस्तों, बारिश का मौसम है, सीजनली बीमारी होती है, बट अब डॉक्टर को अवश्य दिखाइए। मैं डॉक्टर की सलाह से अभी दवाई चला रहा हूँ। रात से ही दवाई मैंने शुरू किया हुआ है। और ये आप देख सकते हैं यह वायरल बीमारी होती है। ये देख सकते हैं हमारे पूरे बाड़े में जो है इन लोगों ने पूरा गीला गोबर कर दिया है। और ये देखिए हमारी ये बकरी और ये छोटा ब्रीडर जो है इसको भी बुखार सर्दी जुकाम हो गया है। इनमें बिल्कुल भी फुर्ती नहीं है। ये देखिए सबके बॉडी में सीरन है। दोस्तों, ये हमारा बड़ा ब्रीडर, इनको भी सर्दी ये देखिए नाक पर लगा हुआ है। मतलब एसएस गोट फार्म की जितनी भी बकरियां हैं सारी की सारी बकरियां अभी बीमार चल रही है। और मैंने डॉक्टर की सलाह से अभी दवाई रात से चालू किया हुआ हूँ। सुबह शाम का दवाई दिया गया है, सुबह शाम में इनको ट्रीट करूँगा। और अगर आपके बकरियों में बीमारी आती है तो सीजनल वाला बीमारी तो होती है, बट बीमारी शुरू होने से पहले ही आप डॉक्टर को अवश्य दिखा लें, क्योंकि सीजनल वाली बीमारी जो होती है यह जल्दी में और अपने आप में नहीं जाती है। दोस्तों, अगर सीजनल वाली बीमारी होती है तो इसको जल्दी ट्रीट कीजिए। और साथ में अगर आप ट्रीट में देरी करते हैं तो एक बीमारी के बाद कुछ और बीमारियां भी बकरी कमज़ोर हो जाती है, तो और बीमारियां भी बकरियां में आ जाएंगी। तो ये आप देख सकते हैं हमारे फार्म की सारी बकरियां बीमार है। दोस्तों, बारिश के दिनों में आप अपने बकरियों का विशेष ख्याल रखें। देख सकते हैं हमारी बकरियां बिल्कुल भी एकदम फुर्ती नहीं है। और ये दोनों को आप देख सकते हैं ये तो नींद में है लग रहा है, इतना ज़्यादा इनको तबीयत खराब है। ये देखिए सर्दी खांसी। बारिश के दिनों में आप इन्हें गर्म खाना खिलाइए, कूटी चोकर पर रखें। अगर अधिक बारिश हो रही है तो बारिश में इन्हें चराने ना ले जाएं। और रात में सूखा चारा अवश्य दें। सूखा चारा देने से क्या होता है कि इनका मुंह जो है चलते रहेगा और पेट भी है ठीक रहेगा। इनके पेट में जो गीलापन हरा चारा खा के हो जाता है रहता है, उस गीलापन को ये सूखा चारा जो है सोख लेता है। तो दोस्तों, हमारे चैनल को आप लाइक सब्सक्राइब फॉलो और शेयर कर लें। इसी तरह की जानकारी वाला वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूँगा। और आप हमें कमेंट में बकरियों से संबंधित जानकारी पूछ सकते हैं और हमें भी आप सजेस्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास भी कोई नुस्खा घरेलू नुस्खा है तो कमेंट में आप हमें बता सकते हैं कि मैं अपना बकरियों को डॉक्टरी ट्रीट के बाद घरेलू उपाय भी कुछ दे सकता हूँ, तो आप हमें सजेस्ट कर सकते हैं। ये देखिए हमारी सभी बकरियां बिल्कुल ही शांत है बीमार के चलते।
तो धन्यवाद दोस्तों, आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, फॉलो और शेयर कर लें।